बर्थडे बॉय को बहुत मारा बर्थडे बॉय को बहुत मारा। कोई नहीं, इसने पार्टी नहीं दी इसलिए बहुत मार रहे हैं इसको। वीडियो की कटिंग टाइम। कोई बात नहीं, कोई नहीं ये अपने फ्रेंड के बर्थडे पार्टी में आज आपको दिखाएंगे कि कहाँ पर है। ये बहुत बढ़िया है रेस्टोरेंट, आपको दिखाते हैं अंदर से पूरा व्यू दिखाएंगे, एंजॉयमेंट दिखाएंगे आपको। और ये ब्लॉग बनाएगी हमारा बच्चा। उल्टा दिख रहा है इसमें, ठीक है, इसके अंदर। ये देखिए आज सेलिब्रेट करते हैं इसमें। वो देखो वहाँ पे पहले से बुक है, वहाँ पे वेट हो रहा है हमारा। और बस आ गया मैं, हाय से हाय। वो देखो चल अंदर चलते हैं। ये हमारे राम भक्त हैं, अयोध्या के लिए निकल रहे हैं, निकलने वाले हैं, तैयारी कर ली है। अभी जाएंगे, अभी गाड़ी छोड़ के आए हैं, उसके बाद में सीधा अयोध्या निकलेंगे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। ये लो बनाओ, चलो ऊपर से बनाऊंगी मैं। जल्दी कहाँ चल रहा है, वीडियो बनानी पड़ेगी। ये देखिए बहुत अच्छा अरेंजमेंट है एक्चुअली में यहाँ पे। अभी फिलहाल खाली है, सब अयोध्या जाने की तैयारी में है। आज 21 जनवरी है, आज सब लोग गए हुए हैं, यहाँ पे कोई नहीं है, भीड़ वरना पूरा पैक रहता है, सब अयोध्या की तैयारी कर रहे हैं। चलते हैं अभी फर्स्ट फ्लोर पे। बच्चे वो देखो विंग्स कितना प्यारा है, बहुत ज़्यादा उधर पिक लेता हूँ आपकी, जल्दी गो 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 गो। बहुत अच्छी पिक आएगी इसमें, रुक जाओ। वेरी गुड, इधर देखो बहुत बढ़िया। अब उड़ के दिखाओ, मैं उड़ के दिखाता हूँ, इधर आओ। जा होटल में। पापा पोज कर रहे हैं। हाँ यू हाँ ले हो गया। अब हम जाएंगे ऊपर फ्लोर, सेकंड फ्लोर। इधर से जा सकते हैं, पूछ तो लो, लिफ्ट से चलता है। फर्स्ट फ्लोर इधर नहीं, बाहर ही। आइए इधर से, इधर से अभी हम जाएंगे सेकंड फ्लोर पे। सेकंड फर्स्ट फ्लोर। हाँ फर्स्ट फ्लोर, ये फर्स्ट है ऊपर वाला सेकंड। अभी हम जाएंगे लिफ्ट में, आपको मिलाते हैं बर्थडे बॉय से। यहाँ से लिफ्ट से चल। हाँ लिफ्ट में। लिफ्ट का भी अरेंजमेंट है यहाँ पे, देखो बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा चलना ठीक रहता है। पर आपको लिफ्ट भी दिखाते हैं। ये ट्रांसपेरेंट है। आप क्लोज कर दिया फर्स्ट फ्लोर। फर्स्ट फ्लोर। अभी मैं देखो इसको उठाऊंगा। हाँ हमारा आ गया, ये हमारा फर्स्ट फ्लोर। गेट इज ओपनिंग, कम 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 कम। वी आर कमिंग। इधर का तो मैंने ली। पापा वो एक चीज दिखानी है मेरे को, यश की शक्ल दिखी, यश की शक्ल दिखी जरा। पापा देखो यश की शक्ल, ऊपर यश है। किडनैपिंग। बहुत मारा। दिखने आ नहीं रहा, वो खड़े आ नहीं रहा। ये बर्थडे बॉय को बहुत मारा बर्थडे बॉय को बहुत मारा। कोई नहीं, इसने पार्टी नहीं दी इसलिए बहुत मार रहे हैं इसको। यार तुम ऐसे दोस्त होने की इससे अच्छा है कि ना हो। इतना यार है ना। ये यहाँ का स्टाफ है, कोऑपरेटिव स्टाफ है, काफ़ी कोऑपरेटिव स्टाफ है। बहुत मारा। यहाँ मैडम एक बात बताइए, आप यहाँ बच्चों को पिटवाने लाए हो? ऐसे ही बर्थडे हो। हेलो फ्रेंड्स, आ गए हम। ये है उसकी पार्टी थी, आज पार्टी एंजॉय करने के लिए आए हुए हैं। आवाज़ थोड़ा सा
नेट चैनल। अभी हम आए हुए एक बर्थडे पार्टी में, मेरे फ्रेंड की बर्थडे पार्टी है। हम आए हुए सेकंड वाइफ पे। अभी इस वाले रूम में हमारी पार्टी चल रही है, तो फिर मैं बाहर आई, जैसे कि बाहर उधर आवाज़ नहीं आ रही थी ना, तो मैं बाहर आ गई। अब मैं आपको अंदर का दिखाऊंगी क्या हो रहा है पूरा रूम। यहाँ पे शूटिंग हो रही है, ये यश है, हेलो बोल रहे हैं, और वो दक्ष के फ्रेंड्स है। दक्ष है बीच वाले में जो बैठा हुआ, दक्ष ब्लू कलर के ड्रेस में, वो दक्ष है। मेरे पापा डांस कर रहे हैं, पूरा व्यू दिखता है यहाँ पे। ये पूरा व्यू है। ये ऊपर पूरी डेकोरेशन है, ये पूरा हमारा रूम है। अभी केक नहीं कटा, डांसिंग टाइम। हम अभी सेकंड फ्लोर पे बर्थडे ऑर्गेनाइज हुई है। ये पूरा हमारा रूम है। ओके, हम पूरा रूम दिखा रहे हैं, बाहर जाते हैं। मैंने आप हेलो गाइस, मैंने आपको पूरा अंदर का टूर करवा दिया। अंदर जो हमारी रूम है, देखो ये किटी हॉल है, किटी हॉल 2 है बाहर जो हमारा रूम है। ये पूरा ऊपर आप देख सकते हो, पूरी बाहर की भी डेकोरेशन है, पूरा हॉल है। फिर अंदर जाके है हमारा किटी हॉल, उधर भी एक और बर्थडे पार्टी चल रही है। इस रूम में करवाऊँगी बर्थडे, केक होएगा, कट होएगा बर्थडे केक कट। यहाँ पे एक और हॉल है, बर्थडे हॉल, बहुत सारे बर्थडे हॉल है, बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है। इस इधर से भी व्यू दिखता है फॉर हैंड वॉश। लेट्स शो यू मोर थिंग्स। गाइस मेरे को बहुत अलग चीज़ दिखा है, मेरे को यश का मुंह दिखा है। ये देखो गाइस, यश का मुंह सेम टू सेम है, ज़्यादा चेंजेस नहीं है। हेलो गाइस, मम्मी पापा कॉफ़ी पी रहे हैं, उन्होंने कॉफ़ी ऑर्डर करी है, कॉफ़ी पी रहे हैं। यश फ्राइज खा रहा है, सब खाना खा रहे। केक कटिंग टाइम होने वाला है, लेकिन और कुछ भी आया दिखाना भूल गई, सॉरी। देखो गाइस फ्राइज, और हमें फ्राइज मिला है, हमने पहले और भी खा लिया है।
बर्थडे केक कटिंग टाइम। Oh, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. कोई बात नहीं, कोई नहीं, ये ऐसा लगा पापा भी जवान हो गए। Happy birthday to you.
गोल्डी दीदी आई हैं। मेरा कौन मिट्टी में? हाँ? नहीं नहीं, ऐसे ये फिक्स वाले हैं। ठीक है गाइस, काफ़ी पार्टी हो गई है, चौड़ी काफ़ी मचाई है, एंजॉयमेंट काफ़ी किया है और अब टाइम हो गया है 9:30 बज चुके हैं। काफ़ी लेट हो गया है हमें एंजॉय करते करते। 3-4 घंटे एंजॉयमेंट किए, अब हम चलते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।